ઇએસઆઈસી કપાય છે પણ કાર્ડ ન આપતા હોવાની સાથે પીએફ કપાય છે પણ કોન્ટ્રાક્ટર નંબર ન આપતા હોવાના આક્ષેપ કરવામાં આવ્યા હતા તો આંદોલન પર ઉતરેલા ડ્રાઈવરે કહ્યું કે આ નવી કંપની છે દર મહિને દિવસે ઠેલવે જાય છે પગાર સમયસર આપતા નથી જેથી અમારે ભાડે રહીએ છીએ ત્યાં મકાન માલિક દ્વારા મકાન ખાલી કરી દેવાની કહી દેવામાં આવ્યા છે અલગ અલગ રાજ્યના ડ્રાઈવરો નોકરી કરી રહ્યા છે અમારે અમારા પરિવારના ગુજરાન ચલાવવા અઘરા થઈ ગયા છે અમને આ કાર્ડ પણ આપવામાં આવ્યા નથી અમે આ કંપનીમાં કામ કરીએ છીએ તે પણ કોઈ જ પુરાવો અપાયો નથી मनीष पाटिल ये कौन सी जगह क्या जगहो है बराबर यहाँ पे पगार के चलते सब ड्राइवरों ने हड़ताल की थी और पगार का तो इन लोगों ने कर दिया है कि पगार सबका आ गया हो गया है है सॉल्व हो वो मैटर बाकी का आ गया है बाकी का भी डाल रहे हैं थोड़ी टाइम से आ जाएगा लेकिन इन लोग ऐसा बोल रहे थे कि आज के राजा तुम लोग हो फिर मतलब कल से हमारी मारने के लिए ये लोग तैयार है क्या यानी क्या मैटर आप पगार का इशू था कि हमको जो पगार है दस से बारह तारीख के बीच में बोला था आज की बाईस तारीख आ गई अभी तक पगार आया नहीं है और दूसरी बात हमारा जो पगार नक्की किया था वो पगार तो हमको मिल नहीं रहा है आ, आ, बराबर बाईस पाँच सौ बोला था उसमें पीएफ काट के हमको अठारह हज़ार तीन सौ मिल रहा था हम लोग सोलह घंटे अगर ड्यूटी करते तो उसका भी पगार हमको बराबर नहीं मिल रहा है भी कौन सी रूट की आप बसों पे जो है इसमें ग्यारह पंद्रह और बारह ग्यारह बारह तीन रूट है हमारे अभी नहीं एक्सीडेंट एक्सीडेंट भी और रोड पे जो रेलिंग में एक्सीडेंट होते है उसका भी ड्राइवर के ऊपर ही आता है कोई डेपो वाले कोई सपोर्ट नहीं कर रहे ड्राइवर को पब्लिक मार रही है इसका भी कोई विशु नहीं उठा रहे इन लोग कोई सपोर्ट नहीं कर रहे जो बोलने जाता उसको सस्पेंड कर है और जो बोलने जाता है ज्यादा तो उसको ब्लैक लिस्ट की धमकी देते है सस्पेंड कर देते है कोच नहीं, नहीं मिल रहा है अभी नहीं नहीं। नहीं। पास कोई क्या क्या नहीं। निराशन नहीं होगा तो फिर हम लोग ऐसे ही हड़ताल करेंगे और क्या करेंगे दूसरा इशू ही नहीं हमारे पास गाड़ी नहीं चलने अगर दो दो महीने तक हम लोग को पगार नहीं मिलेगा तो हम खाएंगे क्या हमारा भी तो भाड़े का घर है रूम मालिक हमको बोल रहा है भाई तुम भाड़ा नहीं टाइम पे दे तो खाली कर दो तो कार रोड पे सामान रखेंगे हम लोग उसके बाद में हमारे एक ड्राइवर का भाई ऑफ हो गया उसने बेचारे ने रिक्वेस्ट की कि भाई हमको अभी तीन चार दिन की बात है कि मेरे को दस हजार एडवांस दो मैं पगार आती वापस करवा दूंगा उसको पैसा नहीं दिया तो वो क्या इनकी नौकरी के लिए वो मैय जाना छोड़ देगा रो एस एस पी रो रहा है वो, में नहीं वो आज भी रो रहा है वो उसको बेचारे को उसके भाई की मैयत पे जाने नहीं मिला एस एस पी हमको चाहिए नहीं और एस एस पी कंपनी का यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है एस एस पी हमको यहाँ चाहिए नहीं बाकी दूसरा है जीबीएम के, क्टे के तरफ से फॉर्म भरा हुआ है हमको जीबीएम की चाहिए कंपनी लेती है तो हम और, निकालेंगे। और इन लोग अगर ऐसा समझते हो कि भाई इनको कोई भड़का रहा है हमको कोई भड़का नहीं रहा है बराबर और जो हमारे ऊपर के ऑफिस स्टाफ के लोग है हमारे लिए बहुत सही है हमको वही ऑफिस स्टाफ चाहिए हमको कोई चेंजेस नहीं चाहिए इसमें अगर कोई चेंजेस करता है वापस स्ट्राइक करेंगे हमको दीपक सरी या डेपो मैनेजर चाहिए तो दीपक सरी चाहिए और जय सर ही चाहिए पगार हाँ। तो तो का कारण नहीं है ऑन रूट गाड़ी है सब अभी मार लो तो अभी रूट पे गाड़ी चालू हो जाएगी આપવામાં આવે છે કે આ પગાર ના પૈસા જાય છે તેના પણ કોઈ ડોક્યુમેન્ટ અપાતા નથી જેથી અમે સો બસ ના ડ્રાઈવરો દ્વારા હડતાલ કરી છે અમને અમારા હક જોઈએ છે અમને પણ અન્ય બસ ના કર્મચારી જેમ સુવિધા આપવામાં આવે તેવી અમારી માંગ છે ॿियो रिपोर्ट डिटेंट फैनस